हेलो गाइस, हमारे कॉकटेल पेयर ने एग्स लेकर रखे हैं। चलो देखते हैं। तो गाइस एक पेयर हमारा फाइट का है मेल, इसकी फीमेल ने एग्स लेकर रखे हैं। और गाइस एक पेयर ने इसमें एग्स लेकर रखे हैं मटकी में, इसमें भी देखते हैं। और गाइस इसमें फीमेल बैठी है।